हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर राहुल यादव आज आपके लिए लेकर आया हूँ ये टैबलेट। ये एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है। काफ़ी अच्छी टैबलेट है दोस्तों, जिसका नाम है एल सेट्राइवर 5 mg। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, ताकि आपको हमारे नए वीडियोस आसानी से मिल सकें। दूसरी बात दोस्तों, अगर आप मेडिसिन की पूरी जानकारी चाहते हैं तो आपको वीडियो लास्ट तक देखना होगा, जिससे कि आपको मेडिसिन की पूरी जानकारी अच्छे से मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों देखिए, मेरे पास आज ये टैबलेट है, एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है दोस्तों। इसका नाम है एल सेट्राइवर 5। काफ़ी अच्छी टैबलेट है दोस्तों। एलर्जी में काम करती है। स्किन रैशेज़ हो गए हैं, आपको सर्दी ज़ुकाम हुआ है एलर्जी की वजह से, उन कंडीशन में बहुत ही अच्छा काम करती है टैबलेट। दोस्तों ये टैबलेट आपको किसी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। इसकी MRP दोस्तों देखिए, इसकी MRP है ऐसे करीब 25 रुपीज़ की है दोस्तों। ये कोई ज़्यादा महंगी टैबलेट नहीं है, अच्छा है। देखिए एल सेट्राइवर, ये काफ़ी अच्छी पैकिंग में आती है दोस्तों। इस टाइप की किसी मेडिकल स्टोर पे आपको आराम से मिल जाएगी दोस्तों। तो चलिए अब मैं आपको इसके कंटेंट बता देता हूँ, इसके क्या क्या कंटेंट्स हैं। देखिए दोस्तों, इसके कंटेंट्स हैं लेवोसिट्राजिन 5 mg। काफ़ी अच्छे कंटेंट है, एक ही कंटेंट है दोस्तों इसका, 5 mg में है ये। तो दोस्तों ये तो इसके कंटेंट्स हो गए। अब मैं आपको इसके यूज़र बता देता हूँ, कहाँ कहाँ इस टैबलेट को आप यूज़ कर सकते हैं, किन कंडीशन में आप इस टैबलेट को ले सकते हैं। जैसे कि ये टैबलेट एज अ एंटी हिस्टामिनिक वर्क करती है, हिस्टामिन बंद करती है। तो इस टैबलेट को हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। अगर आपको हे फीवर है, हे फीवर मतलब ज़ुकाम सर्दी ये सब हो रखा है, उस कंडीशन में काफ़ी अच्छा काम करती है। कंजक्टिवाइटिस, आपकी आँखों में इन्फेक्शन हो गया है, आँखों से पानी बह रहा है, उस कंडीशन में बहुत बढ़िया काम करती है ये। एक्जिमा हुआ है आपको, दाद जैसी कंडीशन हो गई है, उस कंडीशन में भी बहुत बढ़िया काम करती है। चकत्ते बढ़ गए हैं स्किन पे, खुजली होती है बहुत ज़्यादा, उस कंडीशन में आप ये टैबलेट लेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। मच्छरों के काटने कीड़ों के काटने पे भी ये काफ़ी अच्छा काम करती है। आँख से पानी आ रहा है ज़ुकाम की वजह से, उस कंडीशन में बहुत बढ़िया काम करती है। रनिंग नोज़, नाक को बहना रोकती है, बहुत ज़्यादा छींकें आना, उन कंडीशन में बहुत बढ़िया काम करती है, छींकें आपकी कम कर देगी। इचिंग, अगर आपको पूरे बदन में खुजली हो रही है, उस कंडीशन में भी बहुत बढ़िया काम करती है दोस्तों। एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है। ये तो इसके यूजेस हो गए दोस्तों, कहाँ कहाँ ये टैबलेट यूज़ होती है, किन किन कंडीशन में। अब मैं आपको इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन बता देता हूँ, कहाँ कहाँ आप इस टैबलेट को यूज़ नहीं कर सकते हैं। छोटे बच्चों में दोस्तों कम यूज़ करना है इसको। प्रेग्नेंट लेडी में भी ले सकते हैं, बट रेयर केसेस में। अगर आपको इस टैबलेट से कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई एलर्जी हो रही है, तो आपको ये टैबलेट नहीं लेना है। तो दोस्तों ये इसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस हो गए। अब मैं आपको इसके साइड इफ़ेक्ट बता देता हूँ। कभी कभी दोस्तों इस टैबलेट के भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्लीपीनेस। ये टैबलेट खाने के बाद आपको नींद जैसी लगेगी, फटीग, थकावट जैसे लगना, थके थके रहना हमेशा, हेडेक, सर दर्द हो सकता है, ड्राइनेस इन माउथ, मुंह सूखा सूखा रह सकता है, प्यास लग सकती है। ये दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो गए। अगर आपको ऐसी कोई कंडीशन, ऐसे कोई साइड इफ़ेक्ट दिखाई दें तो प्लीज़ अपने नज़दीकी डॉक्टर को तुरंत जाके दिखाएं, ताकि आपको वो रिलीफ दे सके। तो दोस्तों मैंने आपको इस टैबलेट के बारे में सारी जानकारी दे दी है।
फिर भी दोस्तों यही कहूँगा, आप किसी भी मेडिसिन को लेने से पहले अपनी डॉक्टर की राय ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, ताकि ये जानकारी, ये वीडियो और लोगों तक भी आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।